Hello everyone, my name is Dr. Neha. I am an Ayurvedic physician MD in Ayurveda. First of all, मेरे लास्ट वीडियो को लाइक और सपोर्ट करने के लिए थैंक यू सो मच। उसी क्रम में आज मैं आपसे जिस टॉपिक पे बात करने वाली हूँ वो है पोस्ट कोविड कॉम्प्लिकेशन। मतलब लोग कोरोना पॉजिटिव से नेगेटिव हो चुके हैं लेकिन आज भी उनमें बहुत सारे सिम्टम्स हैं, जैसे कि उनको बार बार खांसी आती है, सांस लेने में तकलीफ होती है, शरीर में कमज़ोरी महसूस होती है, चलने फिरने में दिक्कत होती है और हाथ पैरों में दर्द जैसी समस्याएं उनके साथ हो रही है। तो चलिए आज हम देखते हैं इन सब चीज़ों का आयुर्वेदिक इलाज। सबसे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें और शेयर करें ताकि आगे आने वाले वीडियोस का आप लाभ उठा सकें। सबसे पहले हम बात करते हैं बार बार खांसी आना। पोस्ट कोविड कॉम्प्लिकेशन के अंदर ये बहुत कॉमन है। पेशेंट को दिन में 3 से 4 बार खांसी आना, रात को बार बार खांसी आना और मोस्टली ये खांसी सूखी खांसी रहती है। तो अभी हम बात करते हैं कि इस खांसी को आयुर्वेद में किस तरह से दूर किया जा सकता है। आयुर्वेद के अंदर औषधि है, तालिसोमादी चूर्ण लेना है, मुलेठी लेना है और गौदंती भस्म लेनी है। इनका कॉम्बिनेशन रखना है तालिसोमादी 3 ग्राम, मुलेठी 1 ग्राम और गौदंती भस्म लेनी है 250 mg। इन तीनों का कॉम्बिनेशन बना करके आप शहद के साथ में दिन में 2 बार, अगर आपको खांसी ज़्यादा है और अगर आपको खांसी कम है तो दिन में 1 बार भी प्रयोग कर सकते हैं। अभी बात करते हैं शरीर में कमज़ोरी महसूस होना। अगर आप चलने फिरने में दिक्कत महसूस कर रहे हैं, ज़्यादा घूम फिर नहीं पा रहे, सीढ़ियाँ नहीं चढ़ पा रहे, तो आप गुडुचि सत्व, गुडुचि-गिलोय का ही पर्याय है। गिलोय को कोरोना में बहुत ज़्यादा बताया गया है तो इसी का एक अलग फॉर्मुलेशन होता है गुडुचि सत्व। तो आपको गुडुचि सत्व प्रयोग करना है और क्या प्रयोग करना है, अश्वगंधा। अश्वगंधा के ऊपर करंट में स्टडी हो चुकी है और ये बताया है कि अश्वगंधा कोरोना को सही करने में और पोस्ट कोविड कॉम्प्लिकेशन में बहुत अच्छा काम करता है। अगर आप चूर्ण लेने में दिक्कत महसूस करते हैं तो इसकी टैबलेट्स भी मार्केट में अवेलेबल है। 2-2 गोली आप सुबह शाम ले लीजिए। अगर आपको कमज़ोरी महसूस होती है तो आप 1 महीने तक, और अगर आपको बहुत ज़्यादा कमज़ोरी महसूस हो रही है तो आप 2 महीने तक लगातार दोनों चीज़ों का प्रयोग कर सकते हैं। अभी हम बात कर रहे हैं कि पेशेंट को चेस्ट में कंजेशन है, मतलब छाती में जकड़ाहट महसूस हो रहा है। जिस तरह से घाव होने के बाद उसे भरने की ज़रूरत होती है, उसी तरह कोरोना में भी जो चेस्ट में कंजेशन होता है वो लंग के डैमेज होने की वजह से होता है। मतलब आपके जो लंग्स है उनको नुकसान पहुंचा है। तो जिस तरह हम घाव को भरते हैं उसी तरह लंग्स को वापस रिकवर करना होता है। श्वास कांस चिंतामणि रस, श्रृंगाराभ्र रस, तालिसोमादी चूर्ण, मुलेठी और गौदंती भस्म, ये 5 औषधियों का हमें कॉम्बिनेशन लेना होता है। अब किसको कितनी मात्रा में लेना है और कितने दिन तक लेना है इसके बारे में हम बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं श्वास कांस चिंतामणि के बारे में। ये लेनी है आपको 125 mg, श्रृंगाराभ्र रहता है 125 mg, तालिसोमादी चूर्ण इसमें रहता है 3 ग्राम, मुलेठी रहती है 1 ग्राम और गौदंती भस्म रहती है 250 mg। इन सब का कॉम्बिनेशन बना के आप एक सिंगल डोज रेडी कर रहे हो। इस डोज को आप दिन में 1 बार लीजिए। इस कॉम्बिनेशन को आपको 7 दिन तक प्रयोग करना है। 7 दिन के बाद में आपको श्वास का चिंतामणि रस और श्रृंगाराभ्र भस्म को हटा देना है और केवल तालिसोमादी, गौदंती और मुलेठी, इनका कॉम्बिनेशन आपको 1 महीने तक यूज़ करना है। लंग्स को रिकवर करने के लिए ये मेडिसिन सबसे बेस्ट काम करती है। जो थर्ड मोस्ट कॉमन कॉम्प्लिकेशन है वो है हाथ पैरों में दर्द महसूस होना। तो पेशेंट को हाथ पैरों में दर्द, रात को सोते वक्त शरीर में दर्द, जकड़ाहट जैसा महसूस होता है, तो ऐसे में आप दशमूल का क्वाथ यूज़ करें। दशमूल का काढ़ा मार्केट में अवेलेबल है। दशमूल के काढ़े में से 1 चम्मच निकालिए, 4 ग्लास पानी बॉईल करने के लिए चढ़ाइए, उसमें एक चम्मच आप दशमूल का काढ़ा मिक्स कीजिए और उसको तब तक उबालिए जब तक कि वो 1 कप नहीं रह जाता, और उसके बाद में उसमें गुड़, शहद अथवा शक्कर यूज़ कीजिए। मेरे वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। इसी तरह के नॉलेज और आयुर्वेदा से रिलेटेड और बातें जानने के लिए स्टे ट्यून टू माय चैनल। थैंक यू।